वीडियो बना तुम्हें कहाँ की तैयारी है? लगते हैं कि नहीं? तो चारा में क्या क्या दिए? माजून झिल्ली का नाम बता सकते हैं क्या क्या लिए हैं? माजून झिल्ली ना। हाँ माजून झिल्ली है और एक कोई माजून बता रहे थे। माजून तीखा। अच्छा तो उम्मीद है कि शिकार हो जाएगा। चलिए देखते हैं इंशाल्लाह। अबे हिल डुलो। कितना बड़ा मलबा है? तो काहे लागत नहीं ना आज? पता नहीं 3 घंटा से मछली मारते हैं यहाँ। 9 से 8:30 साढ़े 8:30 साढ़े 10 3 घंटा हो गया एक को ना लगी ना। देखा था डगन वगन पानी देखो मान लिया। कहूँ ऐसा खुद से एक टिंगना बस और बंदियों में कहोगे मजून में दिखा दो ऊपर का है देख लूं बोला हमारे एक शिकारी यहाँ बैठे हुए हैं। चलो देखते हैं कि ये क्या किया अभी तक। क्या हुआ लग रही है कि नहीं मछली यहाँ नहीं लग रही है? कब से बैठे हो? अरे 1 घंटा हो गया। 1 घंटा हो गया तो लगता है सारी मछलियाँ जो है गायब हो चुकी हैं इस समय। तो क्या ख्याल है मछली का? हफ्ते में 10 दिन में कब लगने 15-20 दिन में लगेगा। तो क्या करने चले आए? टाइम पास करने के लिए चले आए। यहाँ क्यों चले आए? चले जाना चाहिए था टेढ़ी हुई वहाँ भी नहीं लग रहा है। नहीं लग रहा है? कैसे पता चल गया वहाँ पे? 2-3 दिन गए हैं। अच्छा चलना हो तो ट्राई किया जाए। क्या लाए हो चारे में? केचुआ बस बस। चलो ठीक है। तो सब यहाँ आए और तो मछली ना मारे आ रहा और तो नहाया हुआ तो ना बनिया माँ बड़ा माँ
तो हम नहाना है। नहीं नहीं नहाए ना सब लोग मछली मारने आए, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अलगमा क्या कर रहे हो यहाँ? ऐसे छुपे छुपे की फिर रहे हो? जामुन की मजे ले रहे हैं, देखिए। जामुन की बर्बादी देख रहे हो? वैक्सीन लगा लगा के देख रहे हो, जामुन खाने आए। लगवाए नहीं कल? कल तो मैं लगवा लिया, हम लोग का काम पहले रहता। अच्छा, तो क्या करने आ जाए यहाँ पे? जामुन खाया, मछली मारने आए हो? कटिया वटिया दिखाते नहीं ना। हाँ? सब सड़े ही नहीं किया जब